कर रहे तोहर तो असर और ईशा के चार रकात आप दो रकात कर सकते हैं। अल्लाह ने आपको आसानी फरमाया आसान करने के लिए जब आप सफर कर रहे हैं, आप आदि कर सकते हैं। चार रकात को दो रकात कर सकते हैं। अल्लाह फरमाते में नंबर चार आयत नंबर दो में कि अगर जंग की हालत में आप है अल्लाह के रसूल से फरमाते अल्लाह फिर भी नमाज पढ़ो आप एक ग्रोह को लो और अपने हथियार के साथ नमाज पढ़ो और दूसरे ग्रोह को एहतियात बरतने के लिए रखो आपकी नमाज जब पूरी हो जाएंगी तो पहले ग्रोह गार्ड करे और दूसरी ग्रोह नमाज पढ़े आप सोच सकते हैं कि जंग के हालत में जिहाद के हालत में जो तो जान खतरे में মা নামাজ কো છોড়নে কি इजा সালাআম টপিক যেটা আজকে এত গুরুত্বপূর্ণ টপিক যে নামাজের গুরুত্ব গুরুত্বব এবং সফরের নামাজ আমরা কিভাবে আদায় করব এ সম্বন্ধে আমরা জানব ডক্টর জাকির নায়েক স্যারের কাছ থেকে তো কি সুন্দরভাবে তিনি জবাব দিচ্ছেন তা দেখবেন নামাজের কর্তব্য নিয়ে এবং সফরের নামাজ কিভাবে আদায় করতে হবে সফরের নামাজ আমরা যাই তো কেমনভাবে আদায় করি এবং কিভাবে আদায় করলে ভালো কিভাবে আদায় করার অনুমতি দিয়েছে আল্লাহ রসুল সাল্লাম এ ব্যাপারে আমরা বিস্তারিত জানবো ডক্টর জাকির স্যারের কাছ থেকে যে চলুন আজকে ভিডিও শুরু করা যাক अल्लाह तला फरमाते दे फिर में फिर चार नंबर एक सौ एक में कि अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो आप नमाज कम कर सकते आप कसर कर सकते अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो जोहर असर और ईशा के चार रकात आप दो रकात कर सकते हैं अल्लाह ने आपको आसानी है आसान करने के लिए जब आप सफ़र कर रहे हैं आप आदि कर सकते हैं चार रकात को दो रकात कर सकते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा में सूरह नंबर चार, आयत नंबर सौ दो में कि अगर जंग की हालत में आप हैं अल्लाह के रसूल से फरमाते हैं अल्लाह फिर भी नमाज पढ़ो आप एक ग्रो को लो और अपने हथियार के साथ नमाज पढ़ो और दूसरे ग्रो को हथियार रखने के लिए रखो आपकी नमाज जो पूरी हो जाएंगी तो पहली ग्रोह गार्ड करे और दूसरी ग्रोह नमाज पढ़े आप सोच सकते हैं कि जंग के हालत में जिहाद के हालत में जो तो जान खतरे में वहां भी नमाज को छोड़ने की इजाजत नहीं है आपकी जान खतरे में नमाज का वक्त हो गया आपने कहते मैं जिहाद कर रहा हूं लड़ रहा हूं अभी क्या नमाज पढ़ू जिहाद के हालत में भी नमाज पढ़ना फर्ज है एक ग्रोह नमाज पढ़े हथियार के साथ दूसरा ग्रोह देखभाल करे कि कोई दुश्मन हम पे हमला ना करे पहला ग्रोह नमाज पढ़े कि फारिग हो जाएगा दूसरा को नमाज पढ़े और पहला ग्रोह देखभाल करे कि कोई हमला ना करे अगर आपको हथियार उठाने को मुश्किल पेश आ या बारिश है तो आप हथियार को नीचे रख सकते लेकिन फिर भी एहतियात बरको शायद दुश्मन आप पे हमला करे जंग की हालत में जब नमाज तर्क करने की इजाजत नहीं है नमाज छोड़ने की इजाजत नहीं है तो आप सोच सकते कोई भी बहाना नहीं चढ़ेगा नमाज नहीं पढ़ने के लिए अल्लाह फरमाते कुरान में, में, आयत नंबर में, के अगर दुश्मन आपके पीछे है तो आप नमाज चलते चलते भी पढ़ सकते हैं सवारी पे भी पढ़ सकते अगर दुश्मन आपके पीछे आप रुक नमाज नहीं पढ़ सकते

আমার এই চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করে নেবেন যাতে করে এই ধরনের সুন্দর সুন্দর ভিডিও আপনাদের কাছে পৌঁছাতে পারি আলাইকুম